नमस्कार दोस्तों, वेलकम फ्रेंड्स। आज मेरी ट्यूब के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे सूखे खांसी में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला डॉक्टर के पसंदीदा मेडिसिन एक सिरप के बारे में, जो कि रेस्पिरा डी सिरप है, जो कि लिक्विड फॉर्म में बनाया जाता है। आज जानेंगे इसके डोज, यूज, सही मात्रा में क्या साइड इफ़ेक्ट है, सही मात्रा में इनका कॉम्पोजिशन जो मिलाया गया है क्या काम करता है, क्यों लेना चाहिए, कौन सा एज के पेशेंट को लेना चाहिए। सब कुछ आज फुल डिटेल्स में जानेंगे। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि आधा जानकारी जानलेवा भी हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। वेलकम फ्रेंड्स, आप देखना शुरू कर चुके हैं मेडी टीवी यूट्यूब चैनल वन स्टेप लर्न ऑफ एडवांस मेडिकल नॉलेज। मेडिकल नॉलेज संबंधित वीडियो बनाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का दबा दीजिए, जो कि नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। रेस्पिरा डी, जो कि जेनो कंपनी द्वारा बनाया गया है, जो कि एक सिरप बनाने वाली बहुत अच्छी कंपनी है। रेस्पिरा डी में मार्केट के टाइम अभी जो चल रहा है 83 रुपीज़ है। ये टाइम के साथ साथ अपडेट भी हो सकता है। 83 रुपीज़ में आपका 100 ml का सिरप मिल जाएगा। अब जान लेंगे इनके अंदर कॉन्टेंट्स क्या क्या है। डेक्सामेथासोन और क्लोरोफेनर्मेन दोनों की स्ट्रेंथ में मिलाया गया है। डेक्सामेथासोन जो कि 10 mg और क्लोरोफेनर्मेन जो कि 20 mg का स्ट्रेंथ यहाँ पर मिलाया गया है। इनका काम क्या है, दोनों का मिलाया जाने का क्या होता है, सब कुछ वीडियो के लास्ट में बताएंगे। अब जानेंगे डॉक्टर इसको प्रेस्क्राइब क्यों लेते हैं। डॉक्टर इसको सबसे ज़्यादा प्रेस्क्राइब लेते हैं जिनका आँखों लाल हो गया हो, जिनसे स्नैचिंग हो रहा हो, यानी छींके आ रहे हो, गले में खुसखुस हो रहा हो, पेन हो रहा हो गले में, उसमें बहुत ज़्यादा यूज लेते हैं। सबसे ज़्यादा यूज लेता है इसको खांसी होने के लिए, यानी सूखा खांसी। वेट कफ जो होता है उनमें बलगम आता है, उनमें यूज नहीं लिया जा सकता। ये सूखा खांसी जिसमें बलगम नहीं आता है, खास के सब कुछ पेन हो जाता है, बहुत इरिटेशन फील होता है, उसमें बहुत अच्छा सा ये काम करता है। अब जानेंगे इसके अंदर जो कंटेंट्स मिलाया गया है वो क्या क्या काम करता है, जो कि दोस्तों इनमें पहले तो मिलाया गया है डेक्सामेथासोन, जो कि सूखे खांसी के लिए बहुत अच्छा सा काम करता है। सूखे खांसी होने वाला जो लंग्स में इन्फेक्टेड जो बैक्टीरिया होता है सूखे खांसी वाला, और गले में जो बैक्टीरिया होता है उनको मारने के लिए डेक्सामेथासोन बहुत ही काम करवाता है, इसीलिए इसमें मिलाया गया है। और क्लोरोफेनर्मेन जो है, जो एलर्जेटिक सिम्टम को हमारा रोकता है, जैसे कि आँखों का लाल हो जाना, स्नैचिंग, हाथ छींके आना, बहुत सारे गले में खुसखुस रहना, बहुत सारे प्रॉब्लम को ये एलर्जेटिक सभी प्रकार के प्रॉब्लम को ये सॉल्व करता है। इसलिए ऐसे ही दोनों स्ट्रेंथ में मिलाया गया है मेडिसिन काम करता है, जो कि खांसी, सूखा खांसी, छींके और एलर्जेटिक छोटे मोटे सिम्टम बहुत सारा ठीक कर देता है। डॉक्टर के प्रिस्क्राइब लेने वाला पसंदीदा मेडिसिन है। आप जान लेंगे इसके डोज क्या क्या हो सकता है, लास्ट में जानेंगे साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकता है, ये प्रेगनेंसी में सेफ है कि नहीं है, लास्ट में सब कुछ जानेंगे। दोस्तों इसके डोज हो सकता है, डोज तो डॉक्टर रोगी का सीवियरिटी और एज देख के डोज निर्धारण करता है। फिर भी जो रिकमेंडेड डोज है, आप 15 वर्ष से ऊपर के पेशेंट को हर दिन 5 ml करके दो बार दे सकते हो, सुबह शाम। ये खाने के बाद, खाने से पहले ना ले, खाने के बाद ही ले। खाने के बाद 5 ml करके 2 बार दे सकते हो, जिसमें से 4 से 5 दिन से बहुत आराम मिल जाएगा। अब कुछ वार्निंग्स है, इसके वार्निंग्स जो है वो आप खाली पेट ना लें, अल्कोहल के साथ सेवन मत कीजिए, ये प्रेगनेंसी में सेफ़ नहीं है। प्रेगनेंसी में सेफ लेने से पहले डॉक्टर के सलाह जरूर ले, खुद से ना ले, डॉक्टर के सलाह से ही ले। ये बहुत खराब प्रभाव दे सकते हैं। डेक्सामेथासोन बहुत खतरनाक भी हो सकता है। आप जानेंगे इसका साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकता है। इसके लेने के बाद, ज़्यादा लेने के बाद डॉक्टर जितना दिन प्रिस्क्राइब करता है उतना दिन ही ले, उससे ज़्यादा ना ले। ये ज़्यादा लेने के बाद हेडेक हो सकता है, उल्टियाँ जैसी बीमारी हो सकता है, चेस्ट का पेन हो सकता है, स्किन में खुजली आ सकता है, नींद बहुत लगता है और बहुत ही कमज़ोर महसूस होता है। इसको लेने के बहुत सारा दुष्प्रभाव भी ऐसा ही देखा गया है। जब आपको इसमें एलर्जी हो, बहुत सारा सिम्टम ऐसा ही आ रहा हो, तो आप मेडिसिन के से मिलिए, जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सके। दोस्तों ये वाला मेडिसिन सबसे ज़्यादा वार्निंग से खुद से
ना लें, बहुत खतरनाक हो सकता है। ये वीडियो सिर्फ मेडिकल स्टूडेंट और प्रैक्टिशनर के लिए है। ये खुद से लेने से बहुत ही पाबंदी है, ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही लें। आशा करता हूँ मैंने जो कुछ भी था क्लियर कर दिया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना कि ऐसे वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।